أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم فقهنا في الدين آمين يا رب العالمين عزیز سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید اور دعا ہے کہ آپ سبھی خیریت سے ہوں گی صحت اور ایمان کی بہترین حالت میں ہوں گی سیرت صحابہ سیریز میں آج جن صحابی کے متعلق ہم پڑھیں گے اور جانیں گے ان کا نام ہے حضرت طفیل بن عمرو دوسی رضی اللہ عنہ حضرت طفیل ابن عمرو دوسی رضی اللہ عنہ زمانہ جاہلیت میں قبیلہ دوس کے سردار تھے اور عرب کے قابل ذکر اشراف میں آپ کا شمار ہوتا تھا۔ زمانہ جاہلیہ میں جیسے کہ ہم جانتے ہیں قبائلی سسٹم تھا، قبائلی نظام تھا، تو ایسا ہی ایک قبیلہ دوس کا قبیلہ تھا جس کے کہ سردار حضرت طفیل ابن عمرو دوسی تھے۔ آپ کا شمار عرب کے قابل ذکر لوگوں میں ہوتا تھا۔ آپ کی خصوصیات جو کہ نمایاں طور پر اہل سیر لکھتے ہیں وہ یہ ہے کہ حضرت طفیل بڑے مہمان نواز تھے اور صاحب جود و سخا آدمی تھے، یعنی بہت سخی تھے۔ آپ اپنی مہمان نوازی اور سخاوت کے لیے بہت مشہور تھے۔ مہمانوں کی آمد کا سلسلہ ایسا تھا کہ آپ کے یہاں ہمیشہ کھانے کی دیگیں چولہوں پر چڑھی رہتی اور آپ کے دروازے ہمیشہ آنے والے مہمانوں کے استقبال کے لیے کھلے رہتے۔ آپ کے بارے میں یہ بھی مشہور ہے کہ آپ بھوکوں کو کھانا کھلاتے، خوفزدہ لوگوں کو امان دیتے اور پناہ طلب کرنے والوں کو اپنی پناہ میں لیتے۔ ان ساری خوبیوں کے علاوہ آپ کے بارے میں یہ بھی آتا ہے کہ آپ نہایت ہی باشعور اور زبردست ادیب تھے، آتھر، رائٹر، بہت ہی نازک خیال اور حساس شاعر بھی تھے، یعنی کہ ادب کی دنیا میں آپ جو ہے ایک ممتاز آپ کا مقام تھا۔ حضرت طفیل رضی اللہ عنہ بن عمرو اپنے قبیلے کے علاقے تہامہ، یعنی جو آپ کا قبیلہ تھا قبیلہ دوس، وہ ایک علاقے تہامہ میں آباد تھا۔ آپ اس علاقے تہامہ کو چھوڑ کر مکہ کے لیے روانہ ہوئے۔ اس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور کفار قریش کے درمیان حق و باطل کی زبردست کشمکش برپا تھی، یعنی یہ کون سا زمانہ تھا؟ یہ دعوت اور تبلیغ کا اولین زمانہ مکی دور میں، جبکہ دعوت کی شدید مخالفت کفار کی طرف سے شروع ہو چکی تھی اور مخالفت اب صرف زبانی نہیں بلکہ ایک فزیکل ٹارچر کا جو دور تھا وہ دور جو ہے اب شروع ہو چکا تھا۔ تو یہ وہ زمانہ تھا جب حضرت طفیل بن عمرو دوسی اپنے قبیلے کے علاقے تہامہ کو چھوڑ کر مکہ کے لیے روانہ ہوئے تھے۔ اس دور میں کفار قریش اور نئے ایمان لائے ہوئے مومنین دونوں فریقین میں سے ہر ایک اپنے اور اپنی جماعت کے لیے آوان و انصار فراہم کرنے کی جد و جہد میں مصروف تھا، یعنی کہ کفار قریش کا جو ایک دو گروپ آپ سمجھ لیجئے کہ ایک طرف تو مومنین کا، نئے ایمان لانے والوں کا گروپ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ہیں جو ایمان میں نئے نئے داخل ہوئے ہیں، اور اس ایمان کی، اس دعوت کی، اس دین کی، اسلام کی شدید مخالفت میں کون ہے؟ کفار قریش ہے۔ اور دونوں ہی کی کوشش یہ ہے کہ اپنے گروپ کے لیے، اپنی جماعت کے لیے لوگ جو ہے وہ مہیا ہوں تاکہ ایک قوی طاقت بن سکے اور مقابلہ جو ہے وہ برابری کا ہو سکے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حق اور انصاف کے
हथियार से काम लेकर लोगों को बंदगी रब की दावत देते रहे, और कुफारे कुरैश हर किस्म के हरबे इस्तेमाल करके इस दावत की मुखालफत और मजाहिमत में जुटे हुए थे, और लोगों को इससे बाज रखने के लिए एड़ी से चोटी तक जोर लगा रहे थे। समझ गए ना, ये वो मामला था जिसके बारे में हम पढ़ते हैं मक्की दौर, है ना, कि जहाँ पे इब्तिला और आजमाइश का जो दौर था कि मोमिनीन और ईमान लाने वाले जो कि मुट्ठी भर असहाब थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, हर तरीके से आप लोगों को जो है वो अजियत देने के लिए कुफारे कुरैश जो है वो एड़ी चोटी का जोर लगाते कि किसी तरह से ये दावत जो है वो यहीं पर जो है वो दम तोड़ दे और लोगों तक ये ना पहुंचे। तो जब हजरत तुफैल बिन अमरदोसी तिहामा से निकलकर मक्का पहुंचे तो आपने महसूस किया कि वो किसी भी तैयारी के बगैर इस मार्के में शामिल और बिला कसद और बिला इरादा इसकी मौजों में दाखिल होते जा रहे हैं। यानी जब आपने मक्का का रुख किया था, हजरत तुफैल ने मक्का का रुख किया था, आपको ये अंदाजा नहीं था कि किस तरह की कश्मकश जो है वो मक्का की सरजमीन पर बरपा होगी, और वो बिना किसी तैयारी के, मतलब वो मेंटली इस चीज के लिए प्रिपेयर्ड नहीं थे, लेकिन बिना कसद बिना इरादा वो इसकी मौजों में दाखिल होते जा रहे हैं। ना तो वो इस मकसद से मक्का आए थे, ना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरैश के माबेन बरपा इस कश्मकश का उन्हें वहमो गुमान ही गुजरा था। इस वजह से इस कश्मकश से वाबिस्ता उनकी नाकाबिले फरामोश और अजीब और गरीब दास्तान सुनने से ताल्लुक रखती है। यानी हजरत तुफैल जो है वो खुद अपनी दास्तान को जो है वो बयान करते हैं और आप ही के अल्फाज यहाँ पर नकल किए गए हैं। आप फरमाते हैं कि मैं बिल्कुल जो है वो इस चीज के, ना मैं इस मकसद से गया था और ना मुझे अंदाजा था कि किस तरह की कश्मकश मोमिनीन और कुफारे कुरैश के दरमियान होगी। हजरत तुफैल इब्ने उमर अम्र रजी अल्लाह अनहु इस दास्तान को बयान करते हुए कहते हैं, जब मैं मक्का पहुंचा तो मुझे देखते ही सरदाराने कुरैश मेरी तरफ लपके और उन्होंने बड़ी गर्मजोशी के साथ मेरा इस्तकबाल किया और मुझे बड़ी इज्जत और तकरीम से नवाजा। फिर उनके बड़े बड़े सरदार और सरबरा आवर लोग मेरे गिर्द जमा हो गए और मुझसे कहने लगे, तुफैल तुम हमारे शहर में आए हो, और ये शख्स जो अपने आप को नबी कहता है, यानी ये किसके मुतालिक कह रहे हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक जो है वो एक तरीके से नए आने वाले इस शख्स को तुफैल बिन अम्र को पहले से खबरदार कर रहे हैं। क्या कहते हैं कि ये शख्स जो अपने आप को नबी कहता है, इसने हमारा सारा मामला खराब करके रख दिया है, इसने हमारी जमीयत को मुंतशिर और हमारी जमात को परागंदा कर दिया है। यानी क्या कहते हैं कि जो हमारी जमीयत थी, जो हमारी यूनिटी थी, उसको पूरा बिखेर दिया है, हमारी जमात को इसने पूरा मुंतशिर कर दिया है। हम लोगों को इस बात का अंदेशा है कि कहीं तुमको और तुम्हारी कयादत और सरदारी को, यानी तुम्हारी लीडरशिप को, जैसे कि हमने अभी पढ़ा था कि हजरत तुफैल अपने कबीले दौस के सरदार थे, है ना, आप लीडर की हैसियत रखते थे अपने कबीले के लिए, तो ये कुफारे कुरैश गोया कि आपकी हमदर्दी में कहते हैं कि हमें तो इस बात का अंदेशा है कि कहीं तुमको और तुम्हारी कयादत और सरदारी को भी वही खतरा ना लाहक हो जाए जिससे हम लोग दो चार हैं। यानी कि इस्लाम की दावत को ये खतरा कहते हैं कि वो ये खतरा जो है जिसने हमारी जमात को बिखेर दिया है, मुंतशिर कर दिया है, हमें डर है कि कहीं तुम्हारी लीडरशिप भी इससे मुतासिर ना हो जाए, तो कहीं तुम्हारा कबीला भी इससे मुतासिर ना हो जाए। इसलिए तुम्हारे हक में यही बेहतर है कि तुम ना तो इस शख्स से कोई बात करना ना इसकी कोई बात सुनना, क्योंकि उसकी बातें बड़ी जादू असर रखती हैं, उसकी जबान में बला की तासीर है। ये शख्स अपनी इन बातों के जरिए बाप बेटे, भाई भाई और शौहर बीवी में तफरीक कर देता है। समझ गए, तो इस तरीके से यानी ये क्या करते हैं कि कुफारे कुरैश के जो बड़े बड़े सरदार होते हैं, बड़े बड़े सरबरा आवर लोग होते हैं, हजरत तुफैल के मक्का में आते ही उनको घेर लेते हैं और एक तरीके से उनकी हमदर्दी में, है ना, कि हम नहीं चाहते आपकी लीडरशिप को कोई खतरा हो, और ये शख्स की बातें जो है वो बहुत ज्यादा असर रखती हैं, इनकी जबान में तासीर है और ऐसी बातें ये शख्स बताता है, माजल्ला ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक कह रहे हैं कि ऐसी बातें ये शख्स बताता है कि बाप बेटे से जुदा हो जाता है, भाई भाई से जुदा हो जाता है और शौहर बीवी में से जुदा हो जाता है ना। तो ये
हम जानते हैं है ना कि ये जुदाई जो है जिसकी ये बात कर रहे हैं, दरअसल वो क्या जुदाई है ना, वो हक की जो है सदाकत को कायम रखना और बातिल से या जो भी गुमराही की तरफ चीजें ले जाती हैं उससे नफरत अपने दिल में पैदा रखना, फिर चाहे सामने भाई ही क्यों ना हो, बाप ही क्यों ना हो, या बीवी ही क्यों ना हो, है ना। तो ये तौहीद के सपोर्ट में खड़ा रहना है ना, और तौहीद का पूरे अपने जान से और अपनी जिंदगी से अपने पूरे ईमान से तौहीद के लिए उसका साथ देना, उस चीज को ये चीज ये जो है अपने हक में खतरा मानते थे। हजरत तुफैल इब्ने अम्र दोसी अपनी कहानी के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं, खुदा की कसम वो लोग मुसलसल उस शख्स की अजीब और गरीब बातें मुझे सुनाते रहे और उसके हैरत अंगेज कारनामों से मेरी अपनी जात और मेरी कौम के मुतालिक मुझको खौफजदा करते रहे, यहाँ तक कि मैंने इस बात का अज्म मुसम्मम कर लिया कि मैं ना उस शख्स से मिलूंगा, ना उससे कलाम करूंगा, ना उसकी कोई बात सुनूंगा, है ना। यानी कि इस तरीके से कुफारे कुरैश के सरदारों की बातों ने हजरत तुफैल पर असर डाला कि आपने बिल्कुल पक्का इरादा कर लिया कि अच्छा ऐसा है कि ये शख्स जो कि नबी होने का दावा करता है उसकी बातें ऐसा असर करती हैं, तो आप पूरा इरादा कर लेते हैं कि ना मैं मिलूंगा, ना मैं बात करूंगा और ना ही मैं उसकी कोई बात सुनूंगा। फिर हजरत तुफैल आगे कहते हैं कि जब मैं खाने काबा के तवाफ और उसमें रखे हुए उन बुतों से बरकत हासिल करने के लिए मस्जिद हराम में गया, है ना, हम जानते हैं खाने काबा में इन्होंने बुतों को जो है वो रखा हुआ था और उनको बरकत हासिल करने का जरिया मानते थे, तो जब मक्के में किसी का दाखिला होता तो वो बरकत हासिल करने की गर्ज से जो है वो खाने काबा के बुतों की जियारत के लिए जरूर जाता, खाने काबा का तवाफ भी जो है ये किया करते थे। लेकिन इनके तवाफ का तरीका जैसे हम जानते हैं ना कि किस तरह से हज के अय्याम में क्या करते थे, बिल्कुल बरहना होकर खाने काबा का तवाफ करते थे, तो इनके जो है माबूद वो भी अलग और इनके माबूदों की परस्तिश का तरीका भी जो है वो बिल्कुल जुदा। आप कहते हैं कि जब मैं मस्जिद हराम में गया तो इस खौफ से कि कहीं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई बात मेरे कानों में ना पड़ जाए, मैंने अपने कानों में रुई ठूंस ली, है ना। जैसे कि हमने अभी पढ़ा कि आपने पूरा इरादा कर लिया कि ना मैं मिलूंगा, ना मैं बात करूंगा, ना मैं उनकी कोई बात सुनूंगा, तो इस अंदेशे से कि कहीं ऐसा ना हो कि कोई बात जो है वो मेरे बिना चाहे मेरे कानों में पड़ जाए, तो अपने कानों में आपने रुई ठूंस ली। कहते हैं आप कि मैं मस्जिद में दाखिल हुआ तो मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काबा के पास खड़े होकर नमाज पढ़ने में मशगूल पाया। उनका तरीका इबादत हमारे तरीका इबादत से बिल्कुल मुख्तलिफ था। वो मंजर मुझे बहुत अच्छा लगा और उनके इबादत के इस तरीके को देखकर मैं फर्ते मुसर्रत से झूम उठा और गैर इरादी तौर पर बतदरीज उनसे करीब होता चला गया। यानी आप क्या कहते हैं है ना कि जब बरकत हासिल करने की गर्ज से उन बुतों से बरकत हासिल करने की गर्ज से मस्जिद हराम में पहुंचे तो देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा के पास नमाज पढ़ रहे हैं। अब नमाज का जो तरीका आपने देखा तो वो मंजर आपको बहुत अच्छा लगा और आप कहते हैं कि उस मंजर को देखकर मैं खुशी से झूम उठा और बिल्कुल गैर इरादी तौर पर मेरे कदम खुद ब खुद उठते चले गए और मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब होता चला गया, यहाँ तक कि उनके बिल्कुल नजदीक पहुंच गया। और खुदा को यही मंजूर था शायद कि उनकी जबान से निकलने वाले कुछ अल्फाज मेरे कानों में पहुंचे, चुनांचा मैंने उनसे एक बेहतरीन कलाम सुना और अपने दिल में कहा, तुफैल तुम्हारी माँ तुम्हारे सोब में बैठे, तुम एक समझदार और साहिब बसीरत शायर हो, कलाम का हुस्न कबा तुम पर मख्फी नहीं है, आखिर इस शख्स की बातें सुनने में क्या चीज तुम्हारे आड़े आ रही है, अगर उसकी बातें अच्छी होंगी तो कबूल कर लेना और अगर बुरी होंगी तो उन्हें छोड़ देना, है ना। यानी कि क्या कि आप बिल्कुल गैर इरादी तौर पर बिला इरादी तौर पर आपके कदम उठते चले जाते हैं और आप बिल्कुल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब पहुंच जाते हैं और फिर आप कहते हैं कि मैंने बेहतरीन कलाम सुना, तो वो कलाम भला क्या होगा, नमाज में आप कुरान की तिलावत कर रहे थे और वो कुरान की तिलावत जब आपके कानों में पड़ती है तो आप अपने आप को मलामत करते हैं, कहते हैं तुम्हारी माँ तुम्हारे सोग में बैठे कि तुम तो एक समझदार और साहिब बसीरत शायर हो और कलाम की जो जो उसका हुस्न है जो उसकी खूबी है तुमसे वो छुपी नहीं रह सकती, तुम
तो फिर आखिर क्या ऐसी जिद है तुम्हारी कि इस शख्स की बातें सुनने में जो है तुम एतराज करते हो? अपने आप से वो कहते हैं कि अगर उसकी बातें अच्छी हुई तो कबूल कर लेना, और अगर बुरी हुई तो उन्हें छोड़ देना। हजरत तुफैल इब्ने अमरदौसी कहानी की अगली कड़ी इससे जोड़ते हुए कहते हैं, ये सोच कर मैं वहीं रुक गया जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से फारिग होकर अपने घर की तरफ लौटे तो मैं भी उनके पीछे पीछे हो लिया, और जब वो घर में दाखिल हुए तो मैं भी उनके पीछे अंदर चला गया और उनसे कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी कौम के लोगों ने मुझको आपसे दूर रखने के लिए आपके मुतालिक मुझसे बहुत सी ऐसी बातें कही हैं। वो मुसलसल मुझको आपसे आपके दीन से डराते रहे, यहाँ तक कि मैंने आपकी बातें ना सुनने का इरादा कर लिया और अपने कान रुई से बंद कर लिए ताकि कहीं आपकी कोई बात मेरे कानों में ना पड़ जाए। लेकिन ये अल्लाह की मर्जी थी कि उसने मुझे आपकी बातें सुनाई और वो मुझे बहुत पसंद आई। आप अपना दीन मुझे बताइए। चुनांचा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दावत मेरे सामने पेश की और मुझे दो सूरतें, रिवायत में आता है सूरह इखलास और सूरह फलक, एक रिवायत में आता है सूरह फलक और सूरह नास, बहरहाल कुरान की दो सूरतें सूरह इखलास और सूरह फलक पढ़कर सुनाई। खुदा की कसम, इससे पहले मैंने इस कलाम से बेहतर कोई कलाम नहीं सुना था, ना उनकी बातों से बेहतर कोई बात देखी थी। मैंने उसी वक्त अपना हाथ आगे बढ़ा दिया और कलमे शहादत पढ़कर दायरे इस्लाम में दाखिल हो गया, है ना। तो ये है हजरत तुफैल इब्ने अमरदोसी का ईमान लाने का वाकया, है ना, कि किस तरह से सरदाराने कुरैश जो है वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ आपको भड़काते हैं कि इस शख्स की बात नहीं सुनना। ये इसके ऐसे कलाम पेश करता है कि भाई भाई से जुदा हो जाए, बाप बेटे से जुदा हो जाए, शौहर बीवी से जुदा हो जाए, और आप पूरा इरादा कर लेते हैं कि मैं बिल्कुल नहीं सुनूंगा, अपने कानों में रुई को ठूस लेते हैं। लेकिन जब नमाज पढ़ते हुए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते हैं तो वो मंजर जो है वो बिला इरादा आपके कदमों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब ले जाता है, और फिर कुरान की आयतें आपके कानों में पड़ती हैं और आपके दिल को मुतासिर करती हैं, है ना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आप दरियाफ्त करते हैं कि आप अपनी दावत मुझे दें, आप पेश करें आपकी क्या दावत है, क्या दीन आप लाए हैं, है ना। और जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको कुरान सुनाते हैं, दावत तौहीद पेश करते हैं, तो फौरन फिर आप ईमान ले आते हैं। तो इस तरह से हजरत तुफैल इब्ने अमरदौसी दीन में दाखिल होते हैं। अब आगे की दास्तान वो इस तरह से बताते हैं, फिर मैं बहुत दिनों तक मक्के में ठहरा रहा। इस मुद्दत में मैंने इस्लाम की तालीमात को हासिल किया और जितना मुमकिन हो कुरान भी हिफ्ज किया। फिर जब मैंने अपने कबीले की तरफ लौटने का इरादा किया तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपनी कौम का सरदार हूँ, वहां मेरी बातें मानी जाती हैं, अब मैं वापस जाकर उन्हें इस्लाम की दावत देना चाहता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि वो मुझे कोई ऐसी निशानी अता फरमा दे जो मेरी दावत के लिए माविन साबित हो, यानी मददगार साबित हो। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की, अल्लाहुम्मा जाल लहू आया, यानी खुदाया तुफैल को कोई निशानी मरहमत फरमा दे। उसके बाद मैं अपने कबीले की तरफ चल पड़ा, यहाँ तक कि जब मैं उनकी बस्ती के करीब एक ऊंची जगह पहुंचा तो मेरी दोनों आंखों के दरमियान चिराग जैसी एक रोशनी पैदा हो गई। ये देखकर मैंने दुआ की कि खुदाया इसको चेहरे के अलावा किसी दूसरी जगह मुंतकिल कर दे, क्योंकि मुझे अंदेशा है कि लोग इसको देखकर समझेंगे कि ये कोई सजा है जो मुझे अपने आबा व अजदाद का दीन छोड़ने के जुर्म में मिली है। समझ में आ रही बात यहाँ पे क्या हो रही, कि जब आप ईमान में दाखिल हो जाते हैं, काफी दिनों तक आप मक्का में रहते हैं और फिर आप इरादा करते हैं कि अब मैं अपने कबीले की तरफ जाऊं, जिस तरह से मैंने तौहीद को माना है और हक को पहचान लिया है, उसी तरीके से मैं अपने कबीले के लोगों को भी दीन की दावत दूं। और आप कहते हैं अल्लाह के रसूल से कि मैं सरदार हूँ, चूंकि मैं सरदार हूँ मेरी बातें मानी जाएंगी, तो ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप दुआ कीजिए ना। तो यहाँ पे देखिए दो चीजें हमें दावत के मुताल्लिक समझ में आती हैं, एक तो ये कि जो
हमारा माशरा है उसके जो बासर लोग होते हैं, इन्फ्लुएंशियल लोग जो होते हैं, है ना, अगर हम अपनी दावत उन तक पहुंचाएं तो मुमकिन है कि उनको अपना रोल मॉडल मानने वाले या उनको उनकी तरफ जो है वो देखने वाले लोग जो है वो भी उस दावत से मुतासिर होना उनका और उस दावत को मानना उनके लिए आसान हो जाता है ना। जाहिर सी बात है कि अगर किसी एक शख्स का अपने माशरे में असर और रसूख है, इन्फ्लुएंस वो रखता है ना, एक पोजीशन होल्ड करता है, तो अगर वो कोई बात कहे अपनी कॉम को, अपने फॉलोअर्स को, अपने अपने पैरोकारों को, तो उसकी बात सुनी जाएगी और मानी जाएगी, इसके चांसेस ज्यादा है ना। तो जब हम अपनी दावत हम पेश करें, अपनी वतनी बहनों तक ले जाएं, तो हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि जो असर रखने वाले लोग हैं हमारे माशरे में, जैसे कि मान लीजिए कोई टीचर है ना, जिनको के लोग उनकी बहुत इज्जत करते हैं, उनकी बातों को मानते हैं, खानदान की कोई बड़ी बूढ़ी है ना, जो अपने अपने ग्रुप में, अपने वतनी बहनों के ग्रुप में जो है वो असर रखती हैं और उनकी बातें मानी जाती हैं, कोई लॉयर है, कोई डॉक्टर है ना, कोई प्रोफेशनल है ना, किसी तरह की मतलब कोई पोजीशन है जिनको के लोग है ना, जैसे हमारे मान लीजिए हमारे फैमिली डॉक्टर होते हैं, तो हम जो है जरूरी नहीं कि सिर्फ अपनी बीमारियों के इलाज के मुताबिक ही उनसे सलाह और राय मशवरा लेते हैं। कई दफा ऐसा भी होता है कि वो हमारे फैमिली डॉक्टर जो है वो बहुत सारे हमारे घरेलू मसलों के मामले में भी हम उनसे राय लेते हैं, क्योंकि वी लुक अप टू देम, राइट, वी लुक अप टू देयर नॉलेज एंड वी लुक अप टू देयर पोजिशन एंड देयर एक्सपीरियंस, तो हम ये सोचते हैं कि उनकी बातें जो है वो जिंदगी के दूसरे शोबों में भी हमारी रहनुमाई करेंगी। तो ये दावत का एक इम्पॉर्टेंट लेसन हमको देखिए सीरत सहाबा से भी मिलता है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुआ के जरिए से भी हमें ये बात समझ में आती है कि पहले तो ये कि हमारा टारगेट ऑडियंस कौन हो, है ना, हम टारगेट जो है अपनी अपनी दावत को ऐसे लोगों की तरफ ले जाए जहां पे कि उसके माने जाने पहुंचाए, तो साथ ही साथ हम सबसे अल्लाह से दुआ भी करें, है ना, जैसे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत तुफैल के कबीले के लिए दुआ की थी, अल्लाहुम्मा अजल्लहु आया, कि खुदाया तुफैल को कोई निशानी मरम्मत फरमा दे, मतलब ये हजरत तुफैल ने निशानी मांगी थी ताकि ये जाहिलियत का जमाना था, है ना, लोग बातों को कबूल नहीं करते थे और निशानी जो है वो मांगते थे, देखना चाहते थे कि अगर आप ये दावत पेश कर रहे हैं, अगर आप ये पैगाम लाए हैं, तो क्या सबूत है आपके पास, क्या निशानी है आपके पास। तो इस गर्ज से जो है वो आपने निशानी मांगी और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की और अल्लाह ताला ने वो निशानी आपको अता की कि आपकी दोनों आंखों के दरमियान जो है वो चराग जैसी एक रोशनी पैदा हो गई। हजरत तुफैल कहते हैं कि मुझे अंदेशा था कि अगर वो ये देखे, मेरी कौम के लोग जो है वो इस निशानी को देखें, तो ये कहीं ये ना समझ बैठे कि मुझे जो है ये अपने बुतों की तरफ से, अपने माबूदों की तरफ से जो है उनका, अपने आबा व अजदाद का दीन छोड़ने के जुर्म में सजा मिली है। तो वो अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि या अल्लाह इसको मेरे चेहरे के अलावा किसी और जगह तो मुंतकल कर दे। तब वो रोशनी वहां से मुंतकिल होकर कहते हैं कि मेरी लाठी के सिरे पर आ गई, और जब मैं पहाड़ की बुलंदी से नीचे उतर रहा था तो मेरी लाठी के सिरे पर चमकती हुई वो रोशनी लोगों को एक मौलिक कंदील की तरह नजर आ रही थी, यानी एक लटकी हुई कंदील, है ना, के बिल्कुल लाठी के सिरे पर वो रोशनी आ गई चेहरे से उतर कर, तो ऐसा लग रहा था कि जैसे कि आप एक लटका हुआ कंदील लेकर आ रहे हैं। जब नीचे उतर कर अपने कबीले में पहुंचा तो मेरे वालिद साहब जो बहुत जयीफ हो चुके थे मेरे पास आए। मैंने उनसे कहा, अब्बा अब्बा जान मुझसे परे हटिए, अब आपसे मेरा कोई ताल्लुक नहीं रहा, मैं आपका बेट मैं आपका ना हूं ना आप मेरे हैं। वालिद साहब ने कहा कि बेटे तुम ये क्या कह रहे हो। तब हजरत तुफैल कहते हैं कि मैंने जवाब दिया कि मैं मुसलमान हो चुका हूँ और मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की पैरवी अख्तियार कर ली है। तब आपके वालिद ने फरमाया, बेटे तुमने जो दीन अख्तियार किया है मैं भी उसी को अपनाता हूँ। तो आप कहते हैं, हजरत तुफैल कहते हैं अपने वालिद से, तब आप जाकर पहले गुस्ल कर लीजिए और अपने कपड़े पाक करके तशरीफ लाइए ताकि मैं आपको वो दीन सिखा दूं जिसको मैंने इख्तियार किया है। आप कहते हैं फिर आगे कि फिर वो उठे, जाकर गुस्ल किया और अपने कपड़े पाक करके मेरे पास आए। मैंने उनके सामने इस्लाम की दावत पेश की और उन्होंने बखुशी उसे कबूल कर लिया। फिर आप आगे कहते हैं, फिर मेरी बीवी मेरे पास आई।
मैंने उससे कहा, मुझसे दूर रहो, अब मेरा और तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं है, है ना। यानी यहाँ पर देखिए क्या बात है ये, कि अब जब दावते हक को कबूल कर लिया है तो शिर्क से बेजारी है ना। चाहे शिर्क को मानने वाले अपने करीबी ही रिश्तेदार क्यों ना हो, ताल्लुक तभी बहाल हो सकता है जबकि वो शिर्क को छोड़कर तौहीद को अपना ले। वही बात है यहाँ पर। बीवी कहती है कि मेरे वालिदैन आप पर फिदा हो, ये क्यों, है ना। यानी जब हजरत तुफैल ने अपनी बीवी से कहा कि तुम दूर रहो, अब मेरा और तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं, और ये किस लिए कहा, कि अब जो है मैंने गुमराही का रास्ता छोड़ दिया है, मैंने बुतों को मानना छोड़ दिया है, मैंने आबाओ अजदाद का दीन छोड़ दिया है, अब मैं इन बुतों को नहीं बल्कि खुदाए माबूदे बरहक को मैं मानता हूँ, और ये सारे शरीकों से मैं बेजार हूँ। तो बीवी बड़ी हैरत से कहती है कि मेरे वालिदैन आप पर फिदा हो, भला ये क्यों। आप कहते हैं मैंने कहा कि इस्लाम ने मेरे और तुम्हारे दरमियान जुदाई की बड़ी खलीज हायल कर दी है। मैंने इस्लाम कबूल करके दीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी अख्तियार कर ली है। बीवी ने कहा जो दीन आपका है वही दीन मेरा भी है। मैंने अपनी बीवी से कहा कि जाओ जाकर जूशरा के चश्मे में गुस्ल करके पाक हो लो। जूशरा के बारे में आता है कि कबीले दौस के बुत का नाम था जूशरा, जिसके पास वो चश्मा था जो पहाड़ की बुलंदी से गिरता था। यानी जूशरा नामी एक, जैसे कि हम जानते हैं कि इन्होंने बुत बनाए हुए थे जिनके अलग अलग नाम थे, है ना। बहुत सारे बुत जो है वो जैसे हम सूरह निसा में पढ़ते हैं ना कि ये जो है वो मोनस बुतों को, अपने बुतों को जो है वो मोनस की शक्ल दिया करते थे, और उनके नाम भी उन्होंने जो है वही रखे थे। जैसे हम जानते हैं लात मनात नायला उज्जा, है ना, ये सारे मोनस बुत इनके थे। तो वैसे ही जूशरा का एक कबीला, जूशरा नामी जो बुत था वो कबीले दौस के बुत का नाम था, और इसके पास वो चश्मा था जो पहाड़ की बुलंदी से गिरता था। तो आपने अपनी बीवी से कहा कि उस चश्मे में जाकर गुस्ल करके आओ। उसने कहा मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो, क्या आपको जूशरा की तरफ से बच्चों को किसी नुकसान का अंदेशा है कि मुझे उस चश्मे में गुस्ल करने के लिए भेज रहे हैं, है ना। यानी कि बीवी को ये खतरा लाहक हुआ कि कहीं ऐसा तो नहीं कि हम अपने बुतों का जो दीन है उसको छोड़कर हम इस दीन की तरफ आ रहे हैं, तो जूशरा जो है वो हमारे बच्चों को कोई नुकसान पहुंचाएगा, और इस वजह से आप मुझे उस चश्मे में गुस्ल करने के लिए भेज रहे हैं। हजरत तुफैल कहते हैं मैंने कहा कि तबाही हो तुम्हारे और जूशरा के लिए, मैं तुमसे कह रहा हूँ कि लोगों की नजरों से दूर जाकर वहां गुस्ल कर लो। मैं तुमको इस बात की जमानत देता हूँ कि वो हकीर और बेजान पत्थर हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, है ना। यानी कि अपनी बीवी को तसल्ली देते हैं कि इस बात का तो कोई अंदेशा ही नहीं कि जूशरा जो है वो हमें या हमारी औलाद को किसी भी तरह का कोई नुकसान पहुंचा सकता है, वो हकीर है और बेजान पत्थर है, वो हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, है ना। मैं तो तुम्हें सिर्फ इसलिए उस तरफ गुस्ल करने के लिए कह रहा हूँ कि तुम लोगों की नजरों से दूर जाकर जो है वहां पर गुस्ल कर लो। फिर आप लिखते हैं कि इसके बाद वो गई, गुस्ल किया और फिर मेरे पास आई, तो मैंने उसके सामने इस्लाम की दावत पेश की, जिसको उसने बिला चूं चरा कबूल कर लिया। फिर मैंने अपने कबीले के लोगों को इस्लाम की दावत दी, मगर अबू हुरैरा के सिवा सब ने उसको कबूल करने में देर की, है ना। यहाँ पर हम ये भी समझते हैं कि हजरत अबू हुरैरा भी जो है वो हजरत तुफैल इब्ने अमरदौसी के कबीले से ही ताल्लुक रखते थे, और जब हजरत तुफैल ने अपने कबीले के लोगों को दावत इस्लाम पेश की तो सिर्फ हजरत अबू हुरैरा ने उसको कबूल किया, बाकी सब ने उसको कबूल करने में देर की, यानी अभी किसी ने भी नहीं माना। फिर हजरत तुफैल इस कहानी को आगे ले जाते हैं, कहते हैं फिर मैं अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु को साथ लेकर मक्का आया, है ना। सिर्फ उन्होंने ही आपकी दावत पर लब्बैक कहा तो आप उनको लेकर मक्का आए। जब बारगाहे रिसालत में हाजिर हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया तुफैल तुम्हारे पीछे तुम्हारे कबीले का क्या हाल है। मैंने अर्ज किया कि इन लोगों के दिलों पर 20 पर्दे पड़े हुए हैं जो हक के दीदार में माने हैं, वो लोग कुफ्र शदीद में मुब्तला हैं, इनके ऊपर सरकशी और नाफरमानी की कैफियत मुसल्लत है। ये सुनकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठ खड़े हुए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वुजू किया और अपने दोनों हाथ आसमान की तरफ उठा दिए, है ना। यानी कि आप जो है तुफैल जो है अपने कबीले को
तौहीद की दावत पेश करते हैं और आपके कबीले में सिर्फ अबू हुरैरा आपकी दावत पर ईमान लाते हैं और बाकी लोग अभी ईमान नहीं लाते हैं। तो आप हजरत अबू हुरैरा के साथ ही मक्का आ जाते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होते हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाल दरियाफ्त करते हैं ना कि आपके कबीले का क्या हाल है। तो फरमाते हैं कि मेरे कबीले के जो लोग हैं अभी उन्हें हक के जो है दीदार में जो है अभी वो माने हैं, हक के दीदार से माने हैं, यानी अभी उनकी आंखें खुली नहीं है हक को देखने के लिए, अभी भी जो है वो कुफ्र में मुब्तला है और उनके ऊपर नाफरमानी की कैफियत अभी भी मुसल्लत है। ये सुनते ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठते हैं, वुजू करते हैं और अपने दोनों हाथों को आसमान की तरफ उठाते हैं। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अनहु कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस हालत में देखकर मुझे अंदेशा हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे कबीले वालों के हक में बद्दुआ फरमाएंगे और वो तबाह और बर्बाद हो जाएंगे। तो बेसाख्ता मेरी जबान से निकल गया, आह मेरी कौम। लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बद्दुआ करने की बजाय कह रहे थे, अल्लाह मदद दौसन, अल्लाह मदद दौसन, अल्लाह मदद दौसन, यानी खुदाया कबीले दोस को हिदायत दे, खुदाया कबीले दोस को हिदायत दे, खुदाया कबीले दोस को हिदायत दे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुफैल की तरफ मुतवज्जा होते हुए फरमाया कि अपने कबीले में जाओ, उनके साथ नरमी से पेश आओ और उनके सामने इस्लाम की दावत पेश करो। है ना, देखिए दावत से मुतालिक ये सारी गाइडेंस हमारे सामने आती है जब हम सीरत का मुताला करते हैं कि किस तरह से एक दफा दावत अगर नाकाम हो जाए है ना, तो वो एंड ऑफ द रोड नहीं है, एंड ऑफ द स्टोरी नहीं है। दोबारा से अल्लाह ताला से दुआ करते हैं है ना कि अल्लाह इस कबीले को हिदायत दे। और हजरत तुफैल से फरमाते हैं कि दोबारा से अपने कबीले में जाओ, उनके साथ नरमी से पेश आओ, है ना। ये एक रूल ऑफ द थंब आप समझ सकते हैं कि जो दाई है वो अपने मधु के लिए हद दर्जा नरमी इख्तियार करे, है ना। जाहिर सी बात है कि हम किसी को जब दावत देते हैं तो एक आजिजी और इनकसारी के साथ दावत दी जाती है ना। हम सख्त रवैये से दावत नहीं दे सकते, सख्ती का रवैया जो है वो मधु को जो है वो दाई से दूर कर देगा, नरमी उसे अपनी तरफ लेकर आएगी। इस तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है हजरत तुफैल को दोबारा से अपने कबीले की तरफ भेजते हैं। हजरत तुफैल फरमाते हैं कि फिर मैं मुस्तकिल तौर पर कबीले दौस के इलाके में रहकर उन्हें इस्लाम की तरफ दावत देता रहा, यहाँ तक कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत करके मदीना मुनव्वरा तशरीफ ले आए और यके बाद दीगरे बदर उहद और खंदक के मार के गुजर गए, है ना। यानी कि देखिए इतना लंबा अरसा गुजर गया। हमने जब शुरुआत की इस कहानी की तो हमने क्या जाना कि हजरत तुफैल आए थे उस वक्त मक्का में क्या हो रहा था, मोमिनीन और कुफारे कुरैश के दरमियान एक सख्त कश्मकश का माहौल था, यानी मक्का का बिल्कुल इब्तदाई दौर था। और इतना लंबा जमाना गुजारा कि वो जमाना आ गया कि अब आप जो है वो मक्का से हिजरत करके मदीना तशरीफ ले गए हैं और सारे जो गजवात हैं वो एक के बाद दूसरे जो है वो पेश आ रहे हैं, बदर हो चुकी, उहद, खंदक के मार के गुजर गए। आप कहते हैं जब मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो उस वक्त मेरे साथ कबीले दौस के 80 घराने थे जो इस्लाम कबूल करके उसकी तालीमात से आरास्ता हो चुके थे। देखिए दावत का असर है ना कि किस तरह से एक बार दावत दी तो सिर्फ अबू हुरैरा ईमान लाए, फिर दोबारा से फिर से जाते हैं अपने कबीले के पास है ना, और मुस्तकल दावत देते रहते हैं इतना लंबा अरसा। हालांकि आप हिजरत करके आ गए और तीन तीन बड़े बड़े गजवात जो है वो गुजर गए, तब तक आपने दावत और तबलीग का काम जारी रखा। तो ये एक थर्ड लेसन हमारे लिए है दावत के मुताल्लिक, है ना, कि हम जो है वो टाइम बाउंड ये चीज को लेकर ना चलें, है ना, कि 1 महीना हो गया, 2 महीना हो गया, 3 महीना हो गए, कितने महीने गुजर गए हम दावत दे रहे हैं मधु को, फलां वतनी बहन को हम बात किए जाते हैं और हक जो है वो छोटे छोटे मैसेजेस की शक्ल में पहुंचाए जाते हैं लेकिन फिर भी कोई असर दिखाई नहीं दे रहा है ना। तो ये काम जो है ये बहुत ज्यादा पेशेंस और परसीवरेंस चाहता है ना, कि इसमें कोई टाइम की कोई कैद नहीं है। हो सकता है हमारी बातें जो है वो फौरन असर ना दिखाएं लेकिन कहीं ना कहीं पे अपनी छाप वो दिमागों पर और दिलों पर जरूर छोड़ जाती है। और एक वक्त आता है जबकि हक जो है वो बिल्कुल शनासा हो जाता है ना, लोग बिल्कुल उसको पहचान लेते हैं कि ये जो बातें मुझे मुझ तक पहुंचाई गई हैं यही हक है, इसके अलावा जो है बाकी किसी और चीज में सच्चाई नहीं है।
और जब ये हकीकत उन पर आश्कार होती है, जब ये हकीकत खुलती है, तो वो हक को फिर कबूल करने में बिल्कुल देरी नहीं करते। जिस तरह से हजरत तुफैल बिन अमरदोसी के कबीले का एग्जाम्पल हमारे सामने है, एक अरसा उन्होंने जब दावत दी तो उनके कबीले के 80 घराने इस्लाम कबूल करके इस्लाम की तालीमात से आरास्ता हो चुके थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम लोगों से मिलकर बहुत खुश हुए और मुसलमानों के साथ खैबर के माल गनीमत में से हम लोगों को भी हिस्सा इनायत फरमाया, है ना। जैसा कि हम जानते हैं कि जब भी कोई मार्का होता था और मार्के में जब जो फतेह हासिल होती तो माल गनीमत जो है वो मुसलमानों में फिर तकसीम किया जाता। तो हालांकि ये सारे नए मुसलमान हैं, 80 घराने जो हैं कबीले दौस के, अभी नए मुसलमान ही हैं, लेकिन नए मुसलमानों की आप एक तरीके से कह सकते हैं उनकी हौसला अफजाई के लिए, है ना, जो माल गनीमत खैबर के मार्के के बाद जो हासिल होता है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसमें से कबीले दौस के 80 घरानों को भी उसमें हिस्सा अता करते हैं। हजरत तुफैल कहते हैं, हमने अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम लोगों को हर गजवे अपने लश्कर के मेमना पर मुकरर फरमाइए, यानी मेमना यानी जो दाहिने तरफ का जो हिस्सा है लश्कर का, आप अपने हर लश्कर पर हमें मुकरर फरमाइए और हमारा शियार मबरूर मकरू मुकरर फरमा दीजिए, यानी हमारा एक शियार जो है वो मबरूर हो, हमारा नारा जो है वो मबरूर हो, ऐसा आप मुकरर फरमा दीजिए। हजरत तुफैल रजी अल्लाह अन्हु अपनी दास्तान के आखिरी हिस्से को बयान करते हुए कहते हैं कि उसके बाद मैं बराबर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ रहा, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्के पर फतेह इनायत फरमाई। यानी आप देखिए पूरे इब्तदाई दौर से फतेह मक्का तक 8 हिजरी तक जो है वो हजरत तुफैल बिन अमरदोसी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ही साथ रहे। फतेह मक्का के बाद मैंने बारगाह नबूवत में अर्ज किया कि ए अल्लाह के रसूल, आप मुझे अम्र इब्ने हम्मा के बुत जुल्कफीन को जलाने की मुहिम पर भेज दें। यहाँ पर हमें ये पता चलता है कि जैसे इनके अब बहुत सारे बुत थे, अलग अलग बुत थे, हर कबीले का अलग बुत था, तो वैसे ही जो है अम्र इब्ने हम्मा ये कबीला है गालिबन जिसके के बुत का नाम है जुल्कफीन। तो आप कहते हैं कि मैंने बारगाह नबूवत में अर्ज किया कि या ए अल्लाह के रसूल, आप मुझे अम्र बिन हम्मा के बुत जुल्कफीन को जलाने की मुहिम पर भेज दीजिए। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे उसकी इजाजत दे दी। मैं अपने कबीले का एक दस्ता लेकर रवाना हुआ। जब उसके पास पहुंचकर उसे नजरे आतिश करना चाहा, यानी उस जुल्कफीन बुत को जलाना चाहा, तो बहुत से मर्द औरतें और बच्चे मेरे इर्द गिर्द जमा हो गए और वो इस बात के मुंतजिर थे कि अगर मैंने जुल्कफीन को कोई नुकसान पहुंचाया तो आसमान से बिजली गिर कर मुझे हलाक कर देगी। लेकिन मैं उसके परिस्तारों के सामने ही उसकी तरफ बढ़ा और ये कहते हुए उसको नजरे आतिश कर दिया, या जुल्कफीन लस्तु मिन उबादिका, जुल्कफीन मैं तेरे परिस्तारों में से नहीं हूं, मिलादुना अकदमु मिन मिलादिका, यानी हमारी पैदाइश तेरी पैदाइश से मुकदम है, इन्नी हशौतु नार फी फुआदिका, मैंने तेरे दिल में आग भर दी है। और इस बुत के आग में भस्म हो जाने के साथ ही कबीले दौस में शिर्क के बाकी ईमानदार आसार भी जलकर खाकिस्तर हो गए और पूरा का पूरा कबीला मुशर्रफ बे इस्लाम हो गया। समझे, यानी कि कबीला दौस ही है जिसमें गालिबन उसकी एक शाख है अम्र इब्ने हम्मा, जिसका के बुत कौन है, जुल्कफीन। तो आप इजाजत तलब करते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, इसको जलाने की इजाजत मुझे दे दीजिए। और अब जब आप जाते हैं तो आप देखते हैं कि सारे लोग आपको घेर लेते हैं, जिसमें औरतें भी हैं, बच्चे भी हैं, मर्द भी हैं, और सारे के सारे क्या है कि डर रहे हैं और इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि अगर जुल्कफीन को कोई नुकसान पहुंचाया तो आसमान से कोई बिजली गिरेगी और उसे मुझे हलाक कर देगी, है ना। कि मतलब वो इतना ज्यादा अपने माबूदों को जो है उन पर उनका तवक्कल था कि उनको ये लगता था कि अगर इनको कोई नुकसान पहुंचाया गया तो कोई बड़ी आफत आसमान से हम पर टूट पड़ेगी और हलाक कर देगी। लेकिन आपने क्या किया, हजरत तुफैल बिन अमरदोसी ने क्या किया कि उन्हीं के सामने ये सारी बातें जो अभी हमने पढ़ी है ना, कि मैं तेरे परिस्तारों में से नहीं हूँ, हमारी पैदाइश तेरी पैदाइश से बेहतर है, और मैंने तेरे दिल में आग भर दी, ये कहते ही आपने उस बुत को, जुल्कफीन नामी बुत को जो है वो आग में उसको झोंक दिया। और उस बुत के जल जाने से ना, जब लोगों ने देखा कि बुत जो है वो पूरा का पूरा भस्म हो गया
और कुछ भी नहीं हुआ, ना आसमान से बिजली गिरी, ना हम हलाक हुए, कुछ भी तो नहीं हुआ, है ना। तो जब उन्होंने देखा कि ये बुत जो है ये तो किसी चीज पर कादिर नहीं था, है ना, अपने आप को बचाने पर भी ये कादिर नहीं था, और फिर इसके साथ ही आप क्या कहते हैं कि पूरा कबीला जो है वो उसने इस्लाम कबूल कर लिया। हजरत अम्र बिन तुफैल रजी अल्लाह अन्हु, अब यहाँ पर क्या नाम है, अम्र बिन तुफैल, तो ये कौन है, हजरत तुफैल बिन अम्र दौसी के फरजंद हैं, उनके बेटे हैं, हजरत अम्र बिन तुफैल रजी अल्लाह अन्हु। कहते हैं कि उसके बाद हमेशा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रफीक आला से जा मिले। यानी पहले तो हजरत तुफैल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे, और फिर जब आपके बेटे हुए हजरत अम्र बिन तुफैल, तो वो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ही रहे, यहाँ तक कि आप जो है अपने मालिक के हकीके से जा मिले। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रफीक हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु खलीफा हुए, तो हजरत तुफैल बिन अम्र रजी अल्लाह अन्हु ने अपने आप को, अपनी तलवार को और अपने लड़के को खलीफा की इताअत के लिए वक्फ कर दिया। और जब मुर्तदीन और मदियान नबूवत, यानी कि एक हम जानते हैं हजरत अबू बकर सिद्दीक का जब दौरे खिलाफत था, तो यहाँ पर जो है बहुत सारे ये फितनों का दौर था, बहुत सारे फितने इस दौर में रोनुमा हुए थे। एक फितना तो ये था कि लोग जो है वो जकात के माने हो गए थे, माने यानी जकात अदा करने से मना करने वाले हो गए थे, इनकार करने वाले हो गए थे, जबकि हम जानते हैं कि इस्लाम के जो क्या कहते हैं पिलर्स जो हैं, जो फाउंडेशन है, वो जिन पांच चीजों पर है उनमें से जकात एक है, है ना, कि हमारा ईमान मुकम्मल नहीं अगर हम जकात अदा करने वाले नहीं। तो जो फितने बरपा हुए हजरत अबू बकर सिद्दीक के दौरे खिलाफत में, उसमें से एक ये भी था कि लोग जकात के माने हो गए थे, और हजरत अबू बकर सिद्दीक ने उनके खिलाफ जो है वो बाकायदा जंग की थी। उसी तरह से लोगों के मुर्तिद हो जाने का फितना, यानी इस्लाम छोड़कर दोबारा से जो है वो गुमराही की तरफ, दोबारा से शिर्क की तरफ पलटने का फितना, और दूसरा क्या फितना, नबुवत का दावा करना। ईमान का हिस्सा ये भी है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, आपके साथ ही नबियों का नबुवत का सिलसिला जो है वो खत्म होता है, वो कड़ी जो है वो खत्म होती है, और आपके बाद आने वाला अब कोई नबी नहीं, हमारे बाद आने वाली कोई उम्मत नहीं, है ना। तो ये हमारे ईमान का हिस्सा है, लेकिन बाकी फितनों की तरह हजरत अबू बकर सिद्दीक के दौरे खिलाफत में ये फितना भी रोनुमा हुआ कि नबुवत का दावा करने वाले लोग खड़े हो गए, जिसमें से एक मुस्लिमा कज्जाब के बारे में आता है ना, कि उसने भी जो है वो नबुवत का दावा किया था। तो यहाँ पर हजरत तुफैल बिन अम्र दौसी कहते हैं कि जब ये फितना और इनके साथ, जब इन मुर्तदीन के साथ और इन नबुवत के दावा करने वालों के साथ जंगों का सिलसिला शुरू हुआ, तो हजरत तुफैल बिन अम्र दौसी रजी अल्लाह अन्हु मुस्लिमा कज्जाब से जंग करने वाली, जंग के लिए जाने वाली फौज के हरावल दस्ते में शामिल हो गए। यानी उनसे, मुस्लिमा कज्जाब से जंग करने के लिए जो दस्ता जा रहा था उसमें हजरत तुफैल भी शामिल हो गए। यमामा जाते हुए रास्ते में उन्होंने एक ख्वाब देखा, यानी मकाम पे पहुंचने से पहले, यमामा नामी मकाम पे पहुंचने से पहले रास्ते में उन्होंने एक ख्वाब देखा। उन्होंने अपने रफ्का सफर से कहा कि मैंने एक ख्वाब देखा है, तुम उसकी ताबीर बयान करो। साथियों ने ख्वाब की तफसील दरियाफ्त की, तो उन्होंने कहा कि मैंने देखा कि मेरा सर मोंड दिया गया है, मेरे मुंह से एक परिंदा निकला, एक औरत ने मुझे अपने पेट में दाखिल कर लिया, और ये कि मेरा बेटा अम्र बड़ी तेजी से मेरे पीछे आ रहा है, मगर मेरे और उसके दरमियान एक रुकावट खड़ी कर दी गई है, और वो मेरे साथ उसमें दाखिल होने से रह गया। यानी कि क्या यहाँ पर बात हो रही है कि हजरत तुफैल फरमाते हैं कि ये वो दौर है जब हजरत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु की खिलाफत का दौर है, जिसमें कि मुर्तिद होने वाला फितना और नबुवत का दावा करने वाला फितना, ये सारे फितने बरपा हो रहे हैं। तो इसी तरह इन फितनों का मुकाबला जो है वो जंगों से किया गया। मुस्लिमा कज्जाब ने जब नबुवत का दावा किया, तो उसको, उसके साथ जंग करने के लिए जो दस्ता जा रहा था उसमें हजरत तुफैल बिन अम्र भी शामिल थे, और यमामा जाते हुए, मतलब जिस मकाम पे जा रहे थे, रास्ते में उन्होंने ये ख्वाब देखा, और उन्होंने अपने साथियों से कहा कि इस ख्वाब की ताबीर मुझे बता दीजिए। साथियों ने कहा, आपका ये ख्वाब बहुत अच्छा है। हजरत तुफैल ने कहा कि मैंने अपने तौर पर इस ख्वाब की ये ताबीर की है, मतलब उन्होंने साथियों को बताया, और
कहते हैं कि अपने तौर पर मैंने इस पाप की ताबीर जो है वो इस तरीके से की कि सर मुंडे जाने का मतलब ये है कि वो काटा जाएगा, और परिंदा जो मुंह के रास्ते से निकला तो उससे मुराद मेरी रूह है, और औरत जिसने मुझे अपने पेट में दाखिल किया उससे मुराद मेरी कब्र है जिसमें मैं दफन किया जाऊंगा। उम्मीद है कि मुझे शहादत नसीब होगी, और मेरे बेटे के मेरा पीछा करने का मतलब ये है कि वो भी शहादत की तलब में मेरा साथ देगा, मगर वो उसे कुछ दिनों के बाद हासिल करेगा। तो ये ताबीर जो है उन्होंने खुद ही अपने ख्वाब की जो है इस तरीके से अपने तौर पर यह ख्वाब की ताबीर उन्होंने की। फिर मार्का यमामा में सहाबी हजरत तुफैल बिन अम्र रजी अल्लाह अन्हु ने जबरदस्त दाद शुजात दी, यहाँ तक कि वो जख्मी होकर गिर गए। जो यमामा का जो मार्का था, जो गज मतलब जो जंग थी, उसमें आपने जो है वो बहुत बहादुरी से आपने जो है वो लड़ाई लड़ी, यहाँ तक कि आप जख्मी होकर गिर गए और जख्मों की ताब ना लाकर नेमते शहादत से बहरावर हुए। यानी जख्म जो है वो इतने ज्यादा आपके गहरे थे कि उन जख्मों की वजह से आपने शहादत के मर्तबे को पा लिया। मगर उनके साहबजादे अम्र इब्ने तुफैल बराबर जंग में मसरूफ रहे, यहाँ तक के जख्मों से निढाल हो गए। जैसे कि हमने आगे पढ़ा था ना कि आपने अपने आप को, अपनी तलवार को और अपने लड़के को खलीफा की इताअत में दे दिया था, है ना। तो दोनों बाप बेटे दोनों जाते हैं इस मार्के पर, बाप जो है वो शहीद हो जाते हैं और साहबजादे हजरत अम्र बिन तुफैल जंग में मसरूफ रहते हैं, यहाँ तक के जख्मों से निढाल हो जाते हैं और उनका दायां हाथ कटकर गिर जाता है ना। यानी वालिद साहब जो है वो शहीद हो चुके हैं मार्का यमामा में, यमामा के मार्के में, उस जंग में शहीद हो चुके हैं, और बेटा जो है उनका दाहिना हाथ कटकर गिर गया है। वो अपने वालिद और अपने कटे हुए हाथ को यमामा की सरजमीन पर छोड़कर मदीना वापस आ गए, है ना। कि वालिद जो है वो वहीं पर शहीद हो गए, तो वालिद को भी जो है वो वहीं उनकी तदफीन होती है, और उनका जो हाथ जो कट गया था अपने उस हाथ को भी वो वहीं छोड़कर मदीना वापस आ जाते हैं। ये कौन है अब? हजरत तुफैल बिन अम्र दौसी के साहबजादे हजरत अम्र बिन तुफैल, उनके मुतालिक ये बात है कि उनका हाथ कट गया। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अनहु के दौरे खिलाफत में एक बार हजरत अम्र बिन तुफैल उनकी खिदमत में बारियाब हुए। यानी अब क्या है, अबू बकर सिद्दीक का दौरे खिलाफत जो है वो मुकम्मल हो चुका, हजरत उमर बिन खत्ताब का दौरे खिलाफत है, और यहाँ पर कौन है, हजरत तुफैल बिन उमैर, हजरत तुफैल बिन अम्र के साहबजादे हजरत अम्र बिन तुफैल आपकी खिदमत में आए हैं। और वो क्या कहते हैं, हजरत उमर के लिए खाना लाया गया, मतलब जब वो आपके मजलिस में आए तो उस वक्त हजरत उमर के लिए खाना लाया गया। मजलिस में कुछ और लोग भी उनके पास बैठे हुए थे, उन्होंने सबको खाने के लिए बुलाया, मगर हजरत अम्र बिन तुफैल रजी अल्लाह अन्हु खाने में शरीक नहीं हुए, वो किनारे हट गए थे। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने उनसे पूछा कि क्या बात है, तुम खाने में शरीक क्यों नहीं हुए? शायद तुम अपने कटे हुए हाथ पर नदामत महसूस कर रहे हो और खाने में शरीक होने से झिझकते हो। उन्होंने कहा, जी हाँ अमीरुल मोमिनीन। ये सुनकर हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने कहा कि खुदा की कसम, जब तक तुम अपना कटा हुआ हाथ इस खाने में नहीं डालोगे मैं इसको चख नहीं सकता। खुदा की कसम, अहले मजलिस में तुम्हारे सिवा कोई नहीं है जिसका कोई उजू जन्नत में दाखिल हो, है ना। यानी समझ आ रही बात क्या हो रही है यहाँ पर, कि हजरत अम्र जो है वो मजलिस में है हजरत उमर बिन खत्ताब की, और यहाँ पर खाना पेश किया जा रहा है, तो आप सभी को मदऊ करते हैं, जितने भी मजलिस में शामिल हैं सभी आ जाते हैं खाने के लिए, लेकिन हजरत अमर जो है वो अपने दाहिने हाथ के कटे हुए होने के सबब एक झिझक महसूस करते हैं और खाने में शामिल नहीं होते हैं। तब हजरत उमर क्या कहते हैं कि खुदा की कसम, जब तक तुम अपना कटा हुआ हाथ इस खाने में नहीं डालोगे तब तक मैं इस खाने को नहीं चख सकता। क्यों? क्योंकि इस मजलिस में कोई भी ऐसा नहीं जिसके बदन का कोई भी एक उजू जो है वो जन्नत में दाखिल हो, है ना। क्योंकि जो हाथ आपका कट गया वो शहीद हो गया अल्लाह की राह में, जंग में, है ना, तो वो हिस्सा जो है वो जन्नती हो गया। तो आप कहते हैं कि उस कटे हुए हाथ को इस खाने में डालो और तभी मैं इस खाने को चखूंगा। हजरत अमर बिन तुफैल रजी अल्लाह अन्हु जब से अपने वालिद मोहतरम से जुदा हुए थे
बराबर उस ख्वाब की अमली ताबीर की जस्तजू में लगे रहे। कौन सा ख्वाब? हजरत तुफैल बिन अम्र ने देखा था। क्या देखा था? कि मेरा बेटा जो है वो मेरे पीछे आ रहा है, लेकिन कोई आड़ आ जाती है और वो फौरन मेरे पीछे नहीं आ सकता, है ना। यानी कि क्या, कि वालिद को शहादत मिलेगी और बेटे को भी शहादत मिलेगी, लेकिन बीच में एक आड़ है। तो इस ख्वाब की अमली ताबीर की जस्तजू में जो है वो बेटे लगे हुए हैं। यहाँ तक कि जब जंगे यरमूक का मौका आया तो उसमें बड़े शौक से आप शरीक हुए, बड़ी बेजिगरी से लड़े, यहाँ तक कि आप भी जो है वो शहादत की दौलत से सरफराज हो गए, जिसकी तमन्ना उनके वालिद ने उनके दिल में पैदा कर दी थी। अल्लाह ताला तुफैल बिन अम्र दौसी रजी अल्लाह अन्हु पर रहम फरमाए। आप शहीद हैं और शहीद के बाप हैं। यहाँ पर हम देखते हैं कि हजरत तुफैल बिन अम्र दौसी के मुतालिक जो बयान है वो यहाँ पर मुकम्मल होता है। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हजरत तुफैल बिन अम्र दौसी को अपनी राह में कबूल फरमाए, आपके फर्जंद हजरत अम्र बिन तुफैल रजी अल्लाह अन्हु को अपनी राह में कबूल फरमाए, और आपके जैसा जज्बा, जज्बे ईमान, बहादुरी, शुजात और दावती काम में जिस तरीके से आपने पहल की और अपने पूरे कबीले को आपने मुसलमान किया, अल्लाह ताला इसी तरीके से हमारे अंदर भी वो सलाहियतें पैदा करे कि हम भी जो है वो एक बड़े हिस्से को अपने जान पहचान वालों में से एक बड़े हिस्से को जो है वो हम हक का तारुफ दे सकें, हक की तरफ उन्हें जो है वो बुला सकें, और हमारी कोशिशों से अल्लाह ताला एक बड़े हिस्से को हक से रोशनास करवा दे। आमीन। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।